दोस्तों आपको पता होगा गर्मियों का मौसम आ चुका है और इस मौसम में दोपहर में लाइट जाती है तो हमें बहुत गर्मी होने लगती है और पसीना आने लगता है। आज मैं आपको ऐसा फैन दिखाने वाला जो कि लाइट जाने के बाद भी चलेगा, जो कि ये रिचार्जेबल पोर्टेबल फैन, जिसमें आपको फैन की 3 स्पीड मिलती है, लो, मिडल और हाई, जिसमें फैन आपको बहुत ही ठंडी ठंडी और कूल हवा देगा। साथ ही ये फैन एडजस्टेबल है, जो की आपको हाई स्पीड पर 5 घंटे का बैकअप दे देगा। साथ ही इसमें एक इमरजेंसी लाइट है जिसे आप रात में यूज कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें एक पावर बैंक है जिसकी मदद से आप अपने मोबाइल को चार्ज कर सकते हैं लाइट जाने के बाद। साथ ही ये फैन पोर्टेबल है जिसे आप ऑफिस में, किचन में, ट्रैवलिंग में यूज कर सकते हैं। ये रिचार्जेबल फैन इस गर्मियों के मौसम में आपके काफी काम आएगा। अगर आपको ये 3-in-1 फैन खरीदना है तो इसका लिंक आपको मैं पिन कमेंट में दे दूंगा।